हाँ जी तेरी मैं डिगन लग गया थी। हाँ ये गड्डियाँ साथ खड़ी हैं ना। लेकिन जी ये जी 100 सीरीज़ का इंजन वे टायर्ड है जी माशाल्लाह। अभी ये चेंज किया हमने फ्रंट वाले बॉनेट के स्ट्रट्स, बड़े सस्ते मिल गए। हाँ करो जी। क्या बात है, ठंडी। अभी इसके लगाए हमने बैटरी के टर्मिनल्स और ऊपर ग्रीस लगा दी है। काफ़ी काम होने वाला है इसके। बस बिस्मिल्लाह की है, देखिए क्या बनता है। मैं क्या मोटा मोटा आपको इंजन में दिखा देते हैं। पेट्रोल वाले बॉयज़ हंस रहे होंगे, उनको लग रहा था कि कादिर भाई ने पेट्रोल कभी नहीं लेनी, लेकिन चले आखिरकार ले ही ली है। खुश है आप देख के। और ये LPG का वाल्व ऑयल है और जनरली साफ़ है, मतलब कि है थोड़ा सा कुछ जगहों पे जंग है, लेकिन ओके है। नमदब इसके ठीक है। और अभी चेक कर रहे हैं हर चीज़ ना।